नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सिधार्थ किरन और स्वागत करता हूँ आप सभी दर्शकों का अपने इस यूट्यूब चैनल पन दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि गर्भावस्ता में कभी ना भूलने वाले सास्तों की ये 9 बात हैं जिसमें सबसे पहला बात है कि गर्भावस्ता में मलमुत्र, अपनावायू, छीक, प्यास, भूक, निंद, खासी, जमाई जैसे आवेकों को रोकना नहीं चाहिए साधरन अवस्ता में भी इन्हें नोकने से हानी होती है लेकिन गर्भावस्ता में इसे कभी नहीं रोकना चाहिए और जो दूसरा है, वो है कि क्रोध ना करें, अपड़िये बाते ना सुने ना करें, बाद बिमाद में ना पड़ें, भयानक द्रिस, टीवी सिनामा के ऐसे कारकरम जो डराबने हो ना देखें तीब्डवत तीकी ध्वनी उत्पन करने वालों इस्थानों से दूर रहें पड़िये टेरे स्थान पर ना बैठें, पड़वत, उचे घर, लंबी, सीडिया, रेत के टीलों पर ना चड़ें पाचमा है, बहुत चूस्त और गहरे रंग के वस्तर ना पहने, इस दौरान अधिक आभूशन पहनना भी आपके बच्चों के लिए हानी कारक हो सकता है हमेशा करवट लेकर ही सोये, करवट को समय समय पर बदले, घोटने मोर कर सीधे य इया उल्टे सोने से नुकसान हो सकता है यानि कि आप जब भी सोते हैं, तो करवट को एग जैसे आप रात में सोळे हो, अगर left side से आप करवट लेकर सोडे हो तो आप जब भी आप रात को दो-तिन वार कभी लाप करना है कभी राइट करना है यानि कि हमेशा आप करवट को चेंज करते रहिए दुर्गंद वाले इस्थान, खटे-खाद्य पदार्त वाले बिरिक्च, अत्यधिक धूप और पानी के सरोबर से दूर रहे अनुववी वैद्दी या चिकित्सक की सला के बिना कोई भी आउस्दी ना लें, जोड़-जोड़ से सांस ना लें, सांस रोकने की भी कोशिस बिलकुल ना करें अपने इश्ट देव का ध्यान करें, लेकिन लंबी उपवास ना करें अत्यधिक वातकारक, मिर्च मसालेदार, बासी पदार्थ, तता मादक पदार्थों का सिवन कभी नहीं करना चाहिए दोस्तों, आप लोगों को मैं यह जो भी बातें बताई यह सास्तों प्यधारी थें, आप लोग कोशिस करें, जो भी माँ भी गरवास्ता में रह रही हैं, वो इन सभी चीज़ों पर ध्यान दें और मैं पूरी दाव की साथ का सकता हूँ कि अभी इन सभी चीज़ों को माने और आपके होने वाला बच्चा हमेशा हमेशा के लिए स्वस्त होगा और दिमाग से काफी विक्सित होगा वीडियो देखने के लिए आप सभी मा बहन आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और घंटा बटन दवाना ना भूलिए वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन झाल झाल झाल